तो और मेरे भाइयों, कैसे हो आप सभी लोग। मेरे ख्याल से आप सब बढ़िया होंगे। तो आज है डे 6 हमारे फार्म हाउस को बिल्ड करने का। तो सुबह उठ के मैं आ गया अपने फार्म पर, और फार्म की जो बैक साइड वाली वॉल है इस पर प्लास्टर का काम आज बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो इसका मतलब हमारी जो वॉल है वो आज कंप्लीट हो चुकी है। सिर्फ इस पे आयरन के फेंसेस रह गए, और वहाँ पे पिजन्स और डक्स का कल हाउस बनता आपको मिनी ब्लॉग में दिख जाएगा। उसके बाद हम फ्री थे और हम आ गए बाहर। जो हमारी जेसीबी, ये जो बेचारा पेड़ था ये बिल्कुल ही मतलब ख़त्म था, इस पर कोई भी पत्ते पुत्ते कुछ नहीं आ रहे थे, तो हमने इसको गिरा दिया। और उसके बाद हम आ गए अपने वर्कशॉप पे देखो काफ़ी सारे फ्रेम बन चुके हैं। तो मेरे ख्याल से आने वाले 1-2 दिन में ये हमारे आयरन के फेंसेस लग जाएंगे। आई होप आपको ये मिनी ब्लॉग अच्छा लगा, और अच्छा लगा हो वीडियो को करना लाइक, चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, स्टे ट्यून्ड। थैंक यू।